बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू ई स्पेशल एपिसोड। आज के एपिसोड में हम आपके साथ जायकेदार चिकन हलीम की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जो कि देखने के साथ साथ खाने में भी लाजवाब किस्म की बनती है। तो चले आए आज की रेसिपी का हम आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें हम कुछ दालें ऐड करेंगे। सबसे पहले हम 1 कप चने की दाल ऐड करेंगे और उसके बाद इसमें हम आधा कप मूंग की दाल ऐड करेंगे, आधा कप मसूर की दाल ऐड करेंगे और आधा कप ही इसमें हम माश की दाल ऐड करेंगे। दालों में सिर्फ हम चने की दाल ज़्यादा ऐड करेंगे, बाकी सारी दालें इसमें हम हाफ कप ही ऐड करेंगे। दालें ऐड करने के बाद अब हम इसमें 1 कप गेहूँ ऐड करेंगे। गेहूँ ऐड करने के बाद इसमें हम आधा कप जौ ऐड करेंगे। ये देखिए जी, गेहूँ इसमें हमने ऐड कर लिया है। अब इसमें हम आधा कप जौ ऐड करेंगे। जौ ऐड करने के बाद इसमें हम चावल ऐड करेंगे। चावल इसमें हम हाफ कप से थोड़े से ज़्यादा ऐड करेंगे। चावल ऐड करने के बाद इन सब चीज़ों को हम अच्छे से 2 से 3 पानी से वॉश कर लेंगे। अच्छे से वॉश करने के बाद इसमें हम साफ़ पानी ऐड करेंगे। पानी हम इसमें इतना ऐड करेंगे जिसमें ये सारी दालें अच्छे से गल जाएं। ये देखिए जी, इसमें हमने साफ़ पानी ऐड कर दिया है और अब हम इसमें तकरीबन 1 टेबलस्पून हल्दी ऐड करेंगे। ये होममेड हल्दी है। इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। हल्दी के अलावा इसमें हम कोई एक्स्ट्रा मसाला ऐड नहीं करेंगे। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। कुकिंग ऑयल इसलिए ऐड करेंगे ताकि प्रेशर में दालें ना फंसने पाएँ। इसे हम तकरीबन 35 से 40 मिनट के लिए प्रेशर देंगे। शुरू में हम तेज़ आंच रखेंगे, उसके बाद हम इसे मीडियम आंच पर रख देंगे। दूसरी तरफ हम चिकन का मसाला रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए हम ऑयल में बारीक कटा हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड करेंगे और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं हमारी दालें जो हैं अच्छे से गल चुकी हैं। इन्हें हमने एक बड़े से बर्तन में शिफ्ट कर लिया है और इसमें हमने थोड़ा सा मज़ीद पानी ऐड किया है और इसे हम अभी थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। और अब हम वापस चिकन के मसाले की तरफ चलते हैं, इसकी बुनाई करते हैं। ये देखिए जी, इसका गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इसमें 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और इसे मज़ीद कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। और साथ ही इसमें हम अब चिकन ऐड कर देते हैं। चिकन ऐड करने के बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें हलीम मसाला ऐड करेंगे। तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून इसमें हम चिकन हलीम मसाला ऐड करेंगे। चिकन हलीम मसाला ऐड करने के बाद कुछ और भी स्पाइसेस इसमें जाएंगे। चिकन हलीम मसाला ऐड करने से आपकी हलीम का टेस्ट बिल्कुल ही बाज़ार जैसा बनता है। अब इसमें हम 2 टेबलस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। हलीम की क्वांटिटी ज़्यादा है तो इसमें हम मसालों की क्वांटिटी भी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे। सॉल्ट ऐड करने के बाद इसमें हम 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब हम चिकन को थोड़ा सा भून लेते हैं और थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे ताकि चिकन नीचे ना लगने पाए। और अब हम इसमें बाकी के स्पाइसेस ऐड कर देते हैं। 1 टेबलस्पून इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे। 1 टीस्पून इसमें हम ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और 1 टेबलस्पून इसमें हम सूखा धनिया ऐड करेंगे। ये हमारे टोटल स्पाइसेस हैं जो हम चिकन में ऐड करेंगे। और अब हम इसकी अच्छी सी बुनाई कर लेते हैं। तकरीबन इसे हम 5 से 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे, जब तक चिकन ऑयल ना छोड़ दे। जब चिकन ऑयल छोड़ देगा तब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये देखिए जी, चिकन ने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तकरीबन 3 कप इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इसे हम 15 मिनट के लिए प्रेशर दे देंगे ताकि हमारा चिकन बहुत अच्छे से गल जाए। चिकन को हम प्रेशर दे देंगे और अब हम दालों की तरफ चलते हैं। अब हमने फ्लेम ऑफ कर दी है। अब हम दालों को हैंड ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। और इसके साथ साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें।
बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो को आप लोग सबसे पहले देख सकें। ये देखिए जी, इस तरह से हम सारी दालों को अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। इसका हम पेस्ट सा बना लेंगे। दालें हमारी बहुत अच्छे से ब्लेंड हो चुकी हैं। अब हम चिकन की तरफ चलते हैं। चिकन भी बहुत अच्छे से गल चुका है। इसकी हड्डियां हम निकाल देंगे और चिकन को हम दाल में ऐड कर देंगे। चिकन को दाल में ऐड करने के बाद तकरीबन 5 से 10 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे हम पकने देंगे। इस ईद पर आप मज़ेदार सी हलीम घर पर बनाएं, अपने मेहमानों को खिलाएं और दाद वसूल करें। हमारी हलीम बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। इसे आप लाजवाब के साथ सर्व करें। मुझे दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट एपिसोड के लिए मेरे साथ बने रहिएगा। तब तक के लिए फ़ीमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।